वीडियो दिखा रहा हूँ कि मेरी इस वीडियो को प्रधानमंत्री तक पक्का पहुँचाना। मैं चाहता हूँ कि हमारे ऐसे गरीब भाई जो मेंटली से परेशान रहते हैं, उनका दिमाग ख़राब होने से उनका हाथ सड़ गया है, उनको 3-4 दिन से खाना नहीं खाया, ऐसी संस्था खोलनी चाहिए जिनमें जहाँ पे लोग इनको कोई देख सके, इनकी देख रखाव कर सके। आप देखिए, मैं एक फौजी के नाते होते हुए यहाँ चेक करने के लिए आया था। अचानक मेरे को ये भाई मिला, 3 दिन से खाना नहीं खाया था। मुझे भी रोना आ रहा है कि कल कोई भी हमारा जैसा भाई ऐसा हो सकता है और कोई भी हो सकता है। उनको जब देखने वाला कोई मिलेगा तभी तो उसकी देखभाल करने वाला कोई मिलेगा। तो ऐसे देखो, उसके हाथ पे है, प्लीज़ थोड़ा हाथ पे दिखाना। हाथ देखिए कितना सड़ गया इसका हाथ, ये पूरा हाथ सड़ गया है इसका। और इधर दिखाना वीडियो। और ये भाई हमारा ही है और हम ही जैसे किसी का घर का होगा। तो मेरे आपसे विनती है दोस्तों कि आप इसको तुरंत जल्दी से जल्दी ऐसे वीडियो को शेयर करें, और शेयर करने से ताकि प्रधानमंत्री मोदी जी ऐसी संस्था खोले कि इन लोगों की कोई देखभाल कर सके। जय बद्री विशाल। बस।